दोस्तों, जैसे ही आपको या आपके बच्चों को सर्दी जुकाम होता है तो हम या तो डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर हम घर पे रखी हुई कोई एंटी कोल्ड मेडिसिन ले लेते हैं, पर धीरे धीरे उनका भी असर कम होता जाता है। अपनी इस मेडिसिन फ्री वीडियो सीरीज में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे ही सर्दी जुकाम और खांसी से अपने आप को परमानेंटली ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, जो कुछ मेथी के दाने लेने हैं और उसको व्हाइट टेप के ऊपर लगा देना है और साथ ही साथ उसको 12 घंटे तक आपको जो राइट हैंड की लिटिल फिंगर होती है वहां पर उसको लगा के रखना है 12 घंटे तक, और लेफ्ट हैंड की जो मिडल फिंगर होती है जिसको हम रिंग फिंगर भी कहते हैं वहां पर आपको इसको 12 घंटे तक लगाना है। अगर आप इसको रेगुलर यूज करते रहेंगे इस पॉइंट पर लगाकर तो डेफिनेटली आपकी सर्दी खांसी जुकाम में काफी आपको असर मिलने वाला